सुनाओ प्यार की एक कहानी। एक था लड़का, एक थी लड़की दीवानी। आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी। एक था लड़का, एक थी लड़की दीवानी। वो भी हंसने लगी थी, ये भी हंसने लगा था। दोनों समझे नहीं थे, वो जो होने लगा था। आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी।